हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एग्री एसपीएन में। आज हम बात करेंगे फार्म मशीनरी एंड पावर की, जो कि बीएससीएजी फर्स्ट सेमेस्टर का जो हमारा पेपर होता है, इम्पोर्टेंट शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है। और जो शॉर्ट टाइप है और लॉन्ग टाइप वाला वीडियो हमने पहले बनाया था, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कृपया वहाँ से देख लें। जितने भी इसमें हमारे द्वारा दिए जाते हैं क्वेश्चन सारे लगभग इम्पोर्टेंट होते हैं। और जो देखते हैं, पहला जो हमारा क्वेश्चन बन रहा है, डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में अंतर बताइए। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा हमारा जो क्वेश्चन बन रहा है, द्विघात एवं चतुर्घात इंजन में अंतर लिखिए। क्लच के क्या कार्य होते हैं एवं इसका उपयोग भी लिखिए। नंबर जो चौथा हमारा जो क्वेश्चन बन रहा है, इंजन में वायुशोधक के क्या कार्य हैं। कार्य जैसे उसके बारे में लिखना है आपको। अंतर्दहन इंजन की कार्य प्रणाली का वर्णन कीजिए। अंतर्दहन जो कार्य प्रणाली होती है उसका वर्णन हमें करना है। नंबर जो 6 हमारा जो क्वेश्चन बन रहा है, विद्युत परिपथ में स्विच फ्यूज की उपयोगिता पर प्रकाश डालिए। जो 7वां हमारा क्वेश्चन बन रहा है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कंबाइन हार्वेस्टर क्या है, इसके सिद्धांतों का भी हमें वर्णन करना है। देखिए 8वां जो हमारा क्वेश्चन बन रहा है जो प्लांटर और सीड ड्रिल में अंतर लिखिए। टिल्थ कोण किसे कहते हैं, टिल्थ कोण क्या होता है, किसे कहते हैं। ब्रेक हॉर्स पावर पर टिप्पणी लिखिए। लगभग इसमें सारे दिए गए जितने भी क्वेश्चन हैं सारे इम्पोर्टेंट हैं। और आखिरी हमारा जो क्वेश्चन है, गतिपालक पहिया का यानी फ्लाई व्हील क्या होता है। लगभग इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए जाते हैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आप इनको ध्यान से पढ़ें अतः इनको हल करें। लगभग इन्हीं क्वेश्चनों में से पूछे जाते हैं जो फार्म मशीनरी का जो हमारा पेपर होता है बीएससीएजी फर्स्ट सेमेस्टर का। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक अवश्य करें।